नमस्कार दोस्तों, मैं राज बोरकर आपका कैलिफोर्निया 30 में स्वागत करता हूं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने हमारा कैलिफोर्निया 30 चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम यहां पर मोटिवेशनल वीडियो, स्मॉल बिजनेस आइडिया, इंस्पिरेशनल स्टोरी और इंफॉर्मेटिव बिजनेस रिलेटेड वीडियो लेकर आते हैं। तो दोस्तों, आज हम गोट फार्मिंग शुरू करने से पहले हमें क्या क्या करना चाहिए इसके बारे में बात करेंगे। गोट फार्मिंग शुरू करने से पहले हमें सबसे पहले ट्रेनिंग लेनी चाहिए। छोटा गोट फार्मर हो, नया हो या पुराना गोट फार्मर हो, सभी को ट्रेनिंग लेनी चाहिए गोट फार्मिंग के बारे में, क्योंकि उसके बाद ही हमको पता चलता है कि गोट फार्मिंग में कितना प्रॉफिट है, कितनी लागत आती है, कौन सी नस्ल की बकरियां हमें लेनी चाहिए। ये सभी नॉलेज ट्रेनिंग के बाद ही आती है, ट्रेनिंग के पहले आती नहीं है। और बकरियों को कौन कौन से रोग होते हैं और उनके उपाय क्या क्या है, ये सभी वहाँ पर ही हमें सीखने को मिलता है। गोट फार्म में रोज़ जो भी बकरियां है उनको टाइम पर खाना देना और उनको खुराक देना और छोटे मोटे जानवरों की केयर करनी चाहिए। उनके लिए शेड, पानी, लसीकरण और प्रथमोपचार की सुविधाएँ भी होनी चाहिए। उदाहरण, 1 एकड़ में लहसुन घास और हदगा गवत लगाने से मतलब गोट फार्मिंग का जो प्रोजेक्ट है वो शुरू होने से पहले लगा लेना चाहिए। उसके बाद ही आप 1 एकड़ चारे से 30 से 35 बकरियां संभाल सकते हैं। तीसरा है, गोट फार्मर को बड़ी बकरियां, छोटे बच्चे और बकरे, इन सभी को अलग अलग रखना चाहिए। बीमार बकरियों को भी अलग रखना चाहिए। इसकी संपूर्ण इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। मटन का मार्केट जो है बकरियों के लिए, वो मटन का मार्केट गोट फार्मर को खुद ढूंढना चाहिए या खुद वो मार्केट करना चाहिए अलग अलग। और दूसरा है लोन का, तो अलग अलग बैंकों से जाकर मिलना चाहिए गोट फार्मर को, या तो फिर कृषि अधिकारी को जाकर मिलना चाहिए। उसका जो लोन देते हैं उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, वो कौन से टर्म्स कंडीशन पर लोन देते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन लेनी चाहिए। फिर उसको सब्सिडी कितनी है लोन के ऊपर, ये भी देखना चाहिए। ये सभी देखने के बाद ही लोन फाइनल करना चाहिए। ये सभी चीज़ें हमें गोट फार्मिंग शुरू करने से पहले करनी चाहिए, क्योंकि इसके करने के बाद हमें फिर पता नहीं चलता कि क्या क्या होने वाला है। इसलिए पहले ही हमें ये सब चीज़ें कर लेनी चाहिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और ये वीडियो शेयर भी करिए अगर आपको अच्छा लगा होगा। और आप अगर ये इस चैनल पर नए हैं तो आप नीचे जो लाल बटन दिया है वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।